वालेकुम गाइस, वेलकम टू द अनदर वीडियो। आप सब लोगों की फरमाइश पे फाइनली मैं GR 150 का रिव्यू लेकर हाजिर हो चुका हूँ। आज की इस वीडियो में डिटेल से बात करने वाला हूँ इस बाइक के रिलेटेड। प्राइस क्या चल रही है, फीचर्स क्या क्या हैं, 2022 में ये बाइक कैसी है, सब चीज़ें आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को कहीं से भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। सबसे पहले तो आप बाइक की लुक मुलाहिजा कर सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत लुक है, स्पॉटी लुक के अंदर इस बाइक को मुतारिफ़ करवाया गया था 5 दिसंबर 2017 में। और इसको पाकिस्तान में लाया ही इसलिए गया था कि ये एक थोड़ी सी डिफरेंट लुक ला कर दे रही थी कि जिन लोगों को स्पोर्टी लुक के अंदर कोई भी बाइक चाहिए हो वो इस बाइक को परचेज़ कर सकते थे। बहुत खूबसूरत आप इसकी फ्रंट की हेडलाइट मुलाहिजा कर सकते हैं, फ्रंट की लुक अपनी स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। काफ़ी अट्रैक्टिव लुक है और बिल्कुल भी ये फील नहीं होती कि एक स्पोर्टी बाइक नहीं है। इंडिकेटर्स भी आप देख सकते हैं, काफ़ी हाई क्वालिटी के इंडिकेटर्स लगाए गए हैं। याद रहे कि ये बाइक पूरी इम्पोर्टेड बाइक है, जिसको बाहर से इसके पूरे पार्ट्स आते हैं, सिर्फ पाकिस्तान में इसको असम्बल करके जो है वो लॉन्च किया जाता है। साथ साथ आपको रेयर साइड से अगर बाइक दिखाऊं तो रेयर साइड से भी बाइक देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। आप इसकी बैक लाइट मुलाहिजा कर सकते हैं, बैक इंडिकेटर्स देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के यहाँ पर यूज़ किए गए हैं। जैसे कि मैंने एडवांस में बताया कि हर चीज़ जो है वो इम्पोर्टेड यूज़ की गई है, तो क्वालिटी में कहीं भी कंप्रोमाइज़ नहीं है। सीट्स के हवाले से बात करूँ तो सीट्स का जो पोस्चर है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त दिया गया है, बिल्कुल स्मूथ पोस्चर दिया गया है सिंगल बंदे के लिए। और प्लस अगर आप कोई फैमिली के लिए इसको यूज़ करते हैं तो दोनों के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन के तौर पे सामने आता है। बाइक के ओवरऑल लुक की बात करें तो लुक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होने के साथ साथ काफ़ी स्टाइलिश और काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। उसके साथ साथ आप ग्राफिक्स मुलाहिजा कर सकते हैं। रेड कलर में ग्राफिक्स काफ़ी खूबसूरत दिए गए हैं, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ ब्लैक की जो है वो कलरिंग दी गई है रेड के साथ। तो काफ़ी अट्रैक्टिव सी और डिसेंट सी बनाई गई है, काफ़ी अच्छे यूज़ किए गए हैं कलर्स। आप कह सकते हैं कि ज़्यादा जो है ना वो अनोइंग नहीं की है, बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐड नहीं की, सिंपल रखा है और डिसेंट रखा है। इसके अंदर एक ब्लैक कलर आता है और एक रेड कलर मुतारिफ़ करवाया गया है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो इसकी कीमत चल रही है 3,39,000 रुपये जो है वो इसकी कीमत चल रही है। और अगर हम इसकी बाकी चीज़ों की बात करें कि इसमें हमें ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल हैं और इसके बाकी फ़ीचर्स क्या हैं, तो यहाँ पर जो आपको डायमेंशन मिल जाती है वो 2055 की मिल जाती है लेंथ। और विड्थ आपको मिलेगी 750 की और हाइट इस बाइक की मिलेगी आपको 1075 की। फ्रेम इसका डायमंड का बना हुआ है। और अगर मैं इंजन साइड से बात करूं तो इंजन इसका 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन लगाया गया है। 150 सीसी ये इंजन है, जिसमें बैलेंस शिफ्ट भी इंस्टॉल्ड है। तो वाइब्रेशन का तो भाई इस बाइक में बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता, वाइब्रेशन आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। मीटर साइड से बात करें, बड़ा खूबसूरत मीटर डिज़ाइन किया गया इसका। एक साइड पे स्पीडोमीटर है, एक साइड पे आरपीएम मीटर है। ऊपर आपको फ्यूल गेज का ऑप्शन भी दिया गया है, नीचे आपको गियर की इंडिकेशन दी गई है। तो काफ़ी एक जो है वो अल्टीमेट गुड मीटर यहाँ पर डिज़ाइन किया गया, जिसमें तमाम ऑप्शंस को प्रीसाइज किया गया है। बात करें असेंबली साइड से तो राइट असेंबली में आपको जो है वो सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको पुश स्टार्ट का ऑप्शन भी कहा जाता है। और अगर हम लेफ़्ट असेंबली की बात करें तो लेफ़्ट असेंबली में भी आपको जो ऑप्शंस मिल जाती हैं, जिसमें आपको यहाँ पे पुश स्टार्ट के साथ साथ मैनुअल चॉक की ऑप्शन दी गई है और साथ साथ आपको जो है वो ट्रिप मीटर जैसी ऑप्शन और बाकी हॉर्न और इंडिकेटर्स की ऑप्शन इसमें मौजूद हैं। टायर्स और सस्पेंशन की तरफ मूव कर दूँ और टायर और सस्पेंशन की बात करूँ तो टायर्स बड़े ज़बरदस्त क्वालिटी के यहाँ पर टायर्स लगाए गए हैं। और जो रेयर साइड का टायर है ये आपको मिल जाता है 3/18 इंच के, इसमें अलॉय व्हील्स इंस्टॉल्ड हैं। बैक की सस्पेंशन जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त सस्पेंशन है, 2 से 3 बंदे बैठ जाएँ किसी भी खड्डों वगैरह में किसी किस्म का इशू नहीं करती। फ्रंट टायर की बात की जाए तो 2.75/18 का टायर लगाया गया है यहाँ भी। और ये जो टायर हैं हैवी ड्यूटी के टायर्स लगाए गए हैं। फ्रंट पे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है और ये जो काफ़ी ज़बरदस्त ब्रेकिंग प्रोवाइड करती है। आप देख सकते हैं इसकी मशीन भी काफ़ी बड़ी लगाई गई है और काफ़ी ज़बरदस्त ब्रेकिंग के साथ ये आती है। उसके साथ साथ आपको एग्जॉस्ट दिखाता जाऊँ, एग्जॉस्ट भी काफ़ी हाई क्वालिटी का एग्जॉस्ट यूज़ किया गया और इसका जो साउंड है वो भी अपने आप में काफ़ी कमाल साउंड आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ में मैं आपको इसका साउंड टेस्ट भी कराऊंगा, जिसमें आप इसका साउंड भी सुन पाएंगे। उसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ पावर के हवाले से, कहा जाता है कि ये थोड़ी सी अंडर पावर ज़रूर है एज़ कम्पेयर टू। अगर हम GS 150 देखें तो इसकी हमें जो पावर है वो थोड़ी सी अंडर ज़रूर महसूस होती है। 13.8 की हॉर्स पावर है, 8500 RPM के ऊपर ये बनाती है। और 13.4 की टॉर्क है, जो कि 6000 RPM पे ये बनाने की सलाहियत रखती है। इसके अंदर बोर मिलता है 57 का और स्टॉक मिलता है 58.6 का। 5 स्पीड ट्रांसमिशन है, जो इसके गेयर्स ट्रांसमिशन है ये आपको हैवी बाइक्स वाले मिलते हैं।
मतलब जो है ना हैवी बाइक्स के जैसे गियर्स ट्रांसमिशन होती है उसी तरह की आपको ट्रांसमिशन मिल जाती है। उसके साथ साथ गाइज यहाँ पर अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए इस बाइक की तो 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। टॉप स्पीड की अगर बात की जाए तो 110 टू 120 के दरमियान जो है वो आपको ये टॉप स्पीड दे देती है, जो मेरे ख्याल में थोड़ी सी अंडर पावर ज़रूर है। इसको टॉप स्पीड ज़्यादा देनी चाहिए, जितनी मतलब खूबसूरत बाइक है और जितनी इसके फीचर्स हैं उस हिसाब से मेरे ख्याल में इसकी टॉप स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए थी। लेकिन ये मैक्सिमम कहा जाता है कि 100 से 110 के दरमियान ही मोस्टली ये टॉप स्पीड दे पाती है। उसके साथ साथ पेट्रोल कैपेसिटी की बात की जाए तो 12.5 लीटर का इसका फ्यूल टैंक दिया गया है। और एवरेज पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपको मिनिमम जो एवरेज मिलने वाली है वो 35 की मिलेगी अगर आप खींच के बाइक को चलाएंगे। और अगर आप थोड़ा सा ज़रा प्यार मोहब्बत से बाइक को चलाएंगे, क्योंकि ये राइडिंग पोस्चर के ऊपर मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि आपकी राइडिंग पोस्चर डिपेंड करती है कि आपकी एवरेज कितनी निकल कर आएगी। तो अगर आप राइडिंग पोस्चर बेहतर है तो फिर ये आपको बहुत अच्छी एवरेज देने वाली है, फिर ये 40 तक आपको एवरेज मिल जाएगी। वेट जो है इसको 133 केजी का इसका वेट है। और गाइज अब बात करें यहाँ पर इसके अंदर जो पार्ट्स की अवेलेबिलिटी का क्या सीन है, तो पार्ट्स भाई आपको बता दूँ कि इसके इंपोर्टेड पार्ट्स इसमें इंस्टॉल होते हैं। तो इंपोर्टेड पार्ट्स होने की वजह से एक तो पार्ट्स आपको बहुत ही ज़्यादा महंगे भी पड़ जाते हैं और पार्ट्स की अवेलेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। अगर हम बात करें पेंट एंड बिल्ड क्वालिटी की तो डेफिनेटली बात है, पेंट एंड बिल्ड क्वालिटी में इसका कोई भी कंपैरिजन नहीं है। जैसे मैंने अभी बताया कि इंपोर्टेड पार्ट्स हैं तो पेंट और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त यूज़ की गई है। पार्ट्स जो लगाए गए हैं वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है, पेंट जो यूज़ किया गया है, बिल्ड क्वालिटी जो यूज़ की गई है, सारी इंपॉर्टेंट है। और इसी वजह से इस बाइक की जो आपको कह सकते हैं कि पेंट और बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही आउट ऑफ द बॉक्स निकल कर आती है। और इस तरह की मेरे ख्याल में पाकिस्तानी मार्केट के अंदर कोई भी बाइक अवेलेबल नहीं है। साथ साथ बात करें इसके राइडिंग पोस्चर की और इसकी राइडिंग की कि किस तरह की राइडिंग प्रोवाइड करती है, बहुत ज़बरदस्त राइडिंग है इसकी, आपको मज़ा आ जाएगा। बिल्कुल स्मूथ बाइक है और साथ साथ कच्चे पक्के रोडों पर भी बहुत एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आप टूरिंग वगैरह के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको डेफिनेटली बाय करें। आपको कच्चे पक्के रोडों पर या पहाड़ी इलाकों में भी एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस इस बाइक पे मिलने वाला है। सस्पेंशंस भी कमाल हैं, तो किसी किस्म का कहीं से भी आपको इस बाइक की राइडिंग में मसला नहीं आने वाला। लेकिन गाइस एक चीज़ और है कि वो रीसेल का इशू है। अगर आपको रीसेल कंसर्न बहुत ज़्यादा रहते हैं तो रीसेल का इशू आपको इस बाइक में आ सकता है। रीसेल इसकी इतनी खास नहीं है, मॉडरेट रीसेल है, बट यह है कि इतनी खास या आउट क्लास रीसेल आपको यहाँ पर नहीं मिलने वाली। रीसेल में आपको कहीं ना कहीं स्ट्रगल करना पड़ सकती है। एक चीज़ और जो कि इसकी प्राइस के रिलेटेड है, इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर हमें जो है वो कोई भी कंपेटिटर जैसे इसका CB150F देख लेते हैं हम या और बाइक्स देखते हैं, वो इसकी प्राइस से काफ़ी ज़्यादा कम है 150 सीसी के अंदर। तो इसकी प्राइस जो है वो बहुत ही ज़्यादा ओवर प्राइस है, लगभग काफ़ी ज़्यादा, लगभग 50-60 हज़ार रुपये जो है वो इसका एक्स्ट्रा चार्ज किया जा रहा है। नो डाउट इसमें कोई फीचर्स इतने एक्स्ट्रा नहीं दिए गए जितना इसका प्राइस जो है वो चार्ज किया जा रहा है। तो ओवर प्राइस ये बाइक ज़रूर हो जाता है। एक तो ओवर प्राइस हो जाता है, पार्ट्स इसके थोड़े से एक्सपेंसिव हो जाते हैं, रीसेल का इशू आपको आने वाला है। और पावर के हवाले से मैं बता चुका हूँ पहले ही कि इसकी पावर जो है थोड़ी सी लेस है। तो ये कुछ चीज़ें हैं, बट अगर हम बात करें बिल्ड क्वालिटी को, पेंट क्वालिटी को लेकर, वहाँ पर ये थम्स अप है। और अगर हम बात करें यहाँ पर इसकी चलत के हवाले से, राइड के हवाले से, वो भी एक ज़बरदस्त है। एवरेज भी मैं कहूँगा कि बहुत ठीक है। 150 सीसी के अंदर अगर आपको 40 की एवरेज मिल जाती है तो एक बेहतरीन जो है वो एवरेज है। उसके साथ साथ गाइज़ अगर हम बात करें फैमिली के लिए बाइक कैसा है, तो फैमिली के लिए भी हाईली रिकमेंडेड बाइक है, क्योंकि इसका जो सीट का जो पोस्चर है वो बिल्कुल स्ट्रेट रखा गया है। तो इस वजह से फैमिली में भी ज़्यादा कोई स्ट्रगल नहीं आपको करना पड़ता, एक अच्छा फैमिली एक्सपीरियंस आपको देती है। साउंड के हवाले से भी काफ़ी ज़बरदस्त है और ऑप्शंस भी इसमें तमाम के तमाम ऑलमोस्ट ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। डिजिटल ऑप्शन जो है वो हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर मुतारिफ करवाई जाए, लेकिन अभी के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है। फाइनल अपने कंक्लूजन की तरफ जाऊँ तो मेरे हिसाब से 3,39,000 थोड़ा सा ओवर प्राइस ज़रूर है, लेकिन अगर आप इस बाइक को लेते हैं तो आपको एक ज़बरदस्त राइड प्रोवाइड करती है। सिटी, लॉन्ग रूट, टूरिंग, हर तरह के पर्पज़ के लिए आप इस बाइक को यूज़ कर सकते हैं। आपको एक्सपीरियंस जो है वो बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स मिलने वाला है। उम्मीद है कि आज की वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा। अगर अच्छा लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल के साथ इसी तरह बने रहें, आगे भी आपके लिए अच्छे अच्छे रिव्यूज़ आते रहेंगे। और हमारी 50,000 की फैमिली कंप्लीट हो चुकी है। आप सब लोगों का मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इतना प्यार दिखाया। इंशाल्लाह आगे भी आपका प्यार रहा तो हम जल्दी 100K कर लेंगे। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।